वेलकम बैक टू अनदर वीडियो ऑफ पीसी बिल्ड। एंड आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक और पीसी बिल्ड जिसका बजट है अप टू 35,000 और इसके बारे में हम आज बात करेंगे। और साथ ही साथ ये पीसी उन लोगों के लिए है जो लोग थोड़ा गेमिंग करना चाहते हैं, साथ ही साथ कुछ एडिटिंग वर्क करना चाहते हैं और अपना जो ऑफिस वर्क है उससे रिलेटेड वर्क करना चाहते हैं। तो गाइज़ इसमें हम जो प्रोसेसर यूज़ करने वाले हैं वो है AMD की तरफ से Ryzen 3 3200G और इसकी जो बेस क्लॉक स्पीड है वो है 3.6 GHz और आप इसको ओवर क्लॉक कर सकते हैं 4 GHz तक। साथ ही साथ इसमें 6 MB की कैश मेमोरी आपको मिलती है। सिस्टम मेमोरी की बात करें तो ये सपोर्ट करता है 2666 MHz तक और डुअल मेमोरी चैनल को ये सपोर्ट करता है। इसमें इंटीग्रेटेड GPU आपको इसमें मिलता है और जो इसमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक है वो है AMD Radeon Vega 8 ग्राफिक्स इसमें यूज़ किया गया है। और अगर आप चाहते हैं फ्यूचर में कभी आप इसमें अपग्रेड करना चाहते हैं 1650 1660 आप जो है इसमें यूज़ कर सकते हैं। अगर हम बात करें प्रोसेसर के प्राइस की तो अमेज़ॉन पर इस समय ये प्रोसेसर अवेलेबल है 16,000 के आसपास, लेकिन अगर आप इसको ऑफलाइन परचेज करते हैं तो आपको ये 13 से 14,000 के बीच में अवेलेबल हो जाएगा। मदरबोर्ड हम इसमें यूज़ करने वाले हैं गीगाबिट की तरफ से A320M S2H। इस मदरबोर्ड में आपको मिलता है NVMe SSD स्लॉट, साथ ही साथ आपको M.2 स्लॉट भी इसमें अवेलेबल है और ये राइजन के फर्स्ट जनरेशन से लेकर थर्ड जनरेशन के CPUs को सपोर्ट करता है। साथ ही साथ डुअल मेमोरी चैनल सपोर्ट करता है और DDR4 रैम को सपोर्ट ये करता है। मदरबोर्ड के प्राइस की बात करें तो अमेज़ॉन पर ये अवेलेबल है 4,550 रुपीज़ का, लेकिन अगर आप इसको ऑफलाइन परचेज़ करेंगे तो आपको ये 4200 से 4400 के बीच में आपको अवेलेबल हो जाएगा। नेक्स्ट कंपोनेंट जो हमारा है वो है कैबिनेट। इसमें हम कैबिनेट यूज़ कर रहे हैं एंड ई स्पोर्ट्स की तरफ से ICE 200TG। इस कैबिनेट में आपको फ्रंट में 2 RGB स्ट्रिप मिलती हैं, वो भी LED कंट्रोल बटन के साथ में। साथ ही साथ इसमें बैक साइड में आपको एक प्री इंस्टॉल्ड RGB फ़ैन मिलता है, लेकिन इसके साथ ही साथ आप इसमें एक्स्ट्रा फ्यूचर में अगर अपग्रेड करना चाहते हैं तो इसमें 2 फ़ैन आप और लगा सकते हैं। साथ ही साथ इसमें 2 SSD और 2 SSD का आपको सपोर्ट मिल जाता है। आप 2 SSD और 2 हार्ड डिस्क इसमें लगा सकते हैं। अब बात करते हैं कैबिनेट की प्राइस की। कैबिनेट की प्राइस की बात करें तो ऑनलाइन आपको ये अवेलेबल है 3300 के आसपास, लेकिन अगर आप इसको ऑफलाइन परचेज़ करेंगे तो ये भी आपको कुछ कम प्राइस में मिल जाएगा। अप्रॉक्स 2900 से लेकर के 3100 के बीच में आपको ये कैबिनेट अवेलेबल हो जाएगा। नेक्स्ट कंपोनेंट है हमारा पावर सप्लाई PSU, जो कि हम इसमें यूज़ कर रहे हैं कॉर्सेयर की तरफ से 450 वाट का और ये एक 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड PSU है, जो कि एक अच्छा पावरफुल जो है मदरबोर्ड को सपोर्ट देता है बाकी, और साथ ही साथ हमारे बाकी कंपोनेंट्स को भी। पावर सप्लाई यूनिट के प्राइस की बात करें तो ये आपको मिल रहा है 3100 के आसपास अमेज़ॉन पर, लेकिन इसको अगर आप ऑफलाइन परचेज़ करेंगे तो ये भी आपको 2900 से लेकर 3000 के रेंज में अवेलेबल हो जाएगा। नेक्स्ट कंपोनेंट है हमारा किंगस्टन की तरफ से SSD। इसमें हम NVMe SSD यूज़ कर रहे हैं जो कि 250 GB की है। साथ ही साथ जो है इसकी वारंटी जो है वो 5 ईयर की है, तो आप बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए और आप आराम से इसको जो है यूज़ कर सकते हैं काफ़ी सालों तक। अगर इस SSD की हम बात करें, SSD का जो प्राइस है वो है अमेज़ॉन पर 4000 का, लेकिन ऑफलाइन मार्केट में ये आपको 3600 से लेकर के 3800 के बीच में अवेलेबल हो जाएगी। नेक्स्ट कंपोनेंट जो है वो है हमारा रैम हम इसमें यूज़ कर रहे हैं कॉर्सेयर की तरफ से वेंजेंस LPX की 8 GB रैम, जो कि एक DDR4 रैम है और 3000 MHz इसकी फ्रीक्वेंसी है। और अगर इसकी प्राइस की बात की जाए तो अमेज़ॉन पर आपको ये 4990 की मिल रही है, और लेकिन अगर आप इसको ऑफलाइन परचेज़ करते हैं तो आपको ये 4500 से 4700 के बीच में आपको अवेलेबल हो जाएगी। साथ ही साथ अगर आप फ्यूचर में अपने PC की परफॉर्मेंस को और बढ़ाना चाहते हैं तो आप एक स्ट्रिप और परचेज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो कंपोनेंट हम इसमें यूज़ करने वाले हैं वो है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से एक 8 GB फ़ैन, जो कि 120 mm का है और इसका जो प्राइस है वो है अप्रॉक्स 550। और साथ ही साथ मैं इसमें आपको बताना चाहूँगा कि आप इसका LED कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, और चाहें तो आप फ्यूचर में एक और एक्स्ट्रा फ़ैन आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही आपको बताया था कि एक इसमें प्री इंस्टॉल्ड है और एक हमने इसमें लगाया हुआ है। साथ ही साथ एक एक्स्ट्रा फ़ैन आप और लगा सकते हैं। नेक्स्ट जो कंपोनेंट हमारा वो SSD हम यूज़ कर रहे हैं वो है सेगेट की तरफ से 1 TB की 7200 RPM की SSD हम इसमें यूज़ कर रहे हैं। अगर इसके प्राइस की बात की जाए तो अमेज़ॉन पे ये 3199 की है, लेकिन अगर आप इसको ऑफलाइन परचेज़ करेंगे तो आपको ये 2900 से लेकर 3000 के बीच में आपको अवेलेबल हो जाएगी ऑफलाइन मार्केट में। तो फ्रेंड ये था हमारा आज का बिल 35K रेंज का। और अगर आप देखना चाहते हैं, अगर आपको थोड़ा और अच्छा PC
बिल्ड आपको देखना है तो आप आई बटन में जा करके मेरा पिछला वीडियो देख सकते हैं जो कि 40K का पीसी बिल्ड है। साथ ही साथ उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, वहाँ जाकर भी चेक कर सकते हैं। और जितने भी कंपोनेंट हम इसमें यूज़ कर रहे हैं वो भी उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चेक कीजिए, साथ ही साथ वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट बिल्ड कितने का आप देखना चाहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।